टोर्नेडो, आकाश एंड तनुष, आप प्लीज अपनी मेटल्स लेके आए स्टेज पे। लास्ट वीक जो था वो टोर्नेडो आपके लिए एंड आकाश तनुज आप दोनों के लिए बहुत ही टफ था। टोर्नेडो की पुरानी इंजरी है जो बहुत एग्रीवेट हो गई है, करेक्ट जी। आपको ग्रेड 2 स्प्रेन ऑफ MCL है ना? यस और डॉक्टर ने आपको बेड रेस्ट किया है, करेक्ट? यस सर। एंड आकाश, पिछले शूट के बाद ही आप बहुत ही बीमार थे एंड हॉस्पिटलाइज भी थे, तो वीकनेस भी बहुत आ चुकी है एंड आई कैन सी इट ऑल्सो। एज जजेस ऑफ द शो नोरा एंड मैंने एक जॉइंट डिसीजन लिया है कि बोथ टोर्नेडो एंड आकाश तनुज विल नॉट बी कंटिन्यूइंग विद द शो। से ग्लोरी तक